हे गाइस, हम आ गए हैं महाकाल, त्र्यंबकेश्वर और भीमाशंकर दर्शन करके और घर पे आए हैं। तो मुझे एक चीज़ आपको दिखाना है। ये है मेरा गार्डन गैलरी और ये देखो, ये एक घोंसला बना के रखा है और इसके अंदर मैं आपको दिखाती हूँ। एक छोटा सा बुलबुल ने अंडा दिया है। देखो, ये देखिए,